हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे जो ड्रम प्लेट होता है इसमें आवाज़ करता है। ड्रम प्लेट जब ब्रेक मारते हो तो इसका कारण है, इधर आइए कैमरा मैन आपको दिखाता हूँ। इस ब्रेक शूल में कचरा काफ़ी जम जाता है, इसमें भी जम जाता है तो ब्रेक शूल से इसे साफ़ कर लेना और इसे भी एक माल से साफ कर लेना, जिस तरह मैं साफ कर रहा हूँ। ये देखिए साफ हो चुका है। और फिर इसको प्यार से लीजिए और आराम से बैठा दीजिए। ये आपका बैठ चुका है। आप ब्रेक मारोगे तो आवाज़ नहीं आएगी, ठीक ना दोस्तों। आज मैं इस भाई की गाड़ी सर्विस कर रहा हूँ। देखो इसमें इतना कचरा था, अब देखो कितना क्लीन हो चुका है। जब भी गाड़ी सर्विस कराए तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि बिल्कुल इसे क्लीन करा के रखें, ताकि आपका चैन स्पॉकेट जल्दी ख़त्म नहीं होएगा। और ये गाड़ी है जल्दी ख़राब हो जाता है कचरे के कारण। तो ध्यान दीजिएगा हमेशा कि हमेशा इसे साफ़ करवा के ही रखें। और खुद भी कर सकते हैं, आप खोल के बहुत आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों आज भाई की गाड़ी सर्विस हो रही है। और वीडियो कहाँ आप जाओ भैया ना पहले खावा ना करना ini kah beda tapi itu kalau aja nah ini kok gini पास ना बराबर। और दोस्तों देखो मैं गाड़ी की धुलाई कर रहा हूँ सर्विस के बाद। और टाइम को भी लगाई नया न लगा, पुराना सफाई हो गया। देखो दोस्तों चेंज को इतना नया कर दिया धो तो मुझे लगता है कि नया मेरे चेंज को भी चेंज किया। दोस्तों कभी भी आप अगर इसमें चैन में ग्रीस लगाते हो थोड़ा कम लगाए, ज़्यादा ना लगाए। ज़्यादा लगाने से कीचड़ हो जाता है, ठीक है ना। थोड़ा स्लो हल्का हल्का बिल्कुल प्यार से लगाए, ज़्यादा मत लगाए। इस तरह लगाए, बिल्कुल हल्का ग्रीस लगाना, ज़्यादा मत लगाना। अगर ज़्यादा लगाओगे तो कीचड़ हो जाएगा, चैन में ज़्यादा दिक्कत आ जाएगा, चट चट पट पट की आवाज़ आने लगती है। तो बेहतर है कि थोड़ा स्लो ही हल्का हल्का लगा दें, ताकि थोड़ा
बेहतर है। अगर आपके पास नया मोबिल है तो ठीक है, अगर नहीं है तो फिर भी आप हल्का सा मोबिल इस पर गिरा देगा, हल्का सा नाम के लिए, बस लगे कि हाँ चिपचिप हो रहा है। ज़्यादा ग्रीस वगैरह मत लगाना, हल्का सा नाम के लिए ग्रीस। दोस्तों ये देखिए, मैंने भाई की गाड़ी धुलाई कर दिया है, बिल्कुल देख सकते हो आप। दोस्तों इस गाड़ी की सर्विस हुई है, तो इसी भाई की गाड़ी है। अब मैं इन भाई से कह रहा हूँ कि एक बार राइड करके आइए और बताइए कैसा बना है। जाइए। कैसा लगा आपको, बताइए। बहुत बढ़िया। बढ़िया है, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। कोई दिक्कत हो तो बता सकते हो आप। कोई दिक्कत नहीं। और आप कुछ कहना चाहते हो हमारी दुकान के बारे में? बहुत दुकान के बारे में, जब से नया गाड़ी लिया हूँ दोस्तों, तो यहीं पे सर्विसिंग कराता हूँ हर चीज़। दोस्तों देखिए i3s मॉडल है, इसी की मैंने सर्विस की है, तो आप बता सकते हैं। और कस्टमर आएगा हमारे पास? आएगा, क्यों नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। काम सही करता हूँ मैं? हाँ, काम एकदम बढ़िया परफेक्ट है। जब से कितना गाड़ी चेंज कर दिए, यहीं पे हम आते हैं हमेशा। जब ज़्यादा पुराना हो जाता है चेंज कर देते हैं। अच्छा हाँ, आपके पास एक गाड़ी था, वो हीरो होंडा ही था, जो काफ़ी परेशान थे। हाँ। पंचर से, जो मैंने ट्यूबलेस बनाया था आपका। हाँ, उसका क्या हाल है अभी? वो तो बेच दिया, उसका भी हाथ देती है इसी जगदरे में। जब तक आपके हाथ में था कैसा था? वो तो बहुत बेकार था, जगह जगह पर लोचा था। नहीं, जब से मैंने ट्यूबलेस उसे टायर किया था, तो कभी परेशानी झेलनी पड़ी आपको? ना, कोई परेशानी नहीं झेलनी पड़ी। एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया, मस्त। हाँ। ठीक है।